हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो फिर से आ गया एक और बेहतरीन वीडियो लेकर। तो दोस्तों आज हम फिर से डेमो करने वाले हैं कायरोप्रैक्टिक बेड का, जो इस टाइप का कुछ मॉडल मिल जाता है आपको। तो दोस्तों कायरोप्रैक्टिक बेड का वीडियो हमने और भी तरह के बनाए हुए हैं मॉडल अलग अलग, और ये भी एक अलग मॉडल का है जैसा आपको दिख भी रहा होगा। चलिए दोस्तों इसका एक छोटा सा डेमो करते हैं कि इसमें आपको क्या मिल जाता है, ड्रॉप कितने मिल जाते हैं, अटैचमेंट कितने हैं और कैसे ड्रॉप यूज़ करना है। तो चलिए डेमो स्टार्ट करते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी बेहतरीन वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों जैसा आप देख पा रहे हैं इसमें आपको 5 फोल्ड मिल जाते हैं, कायरोप्रैक्टिक बेड 5 फोल्ड में, और इसमें ड्रॉप आपको मिलते हैं 4 हेडरेस्ट को लगा के। तो दोस्तों जैसे कि हम हेडरेस्ट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप हेडरेस्ट देख रहे हैं, इसकी अगर आपको हाइट ऊपर नीचे करनी है